हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थ का डोज में। और मैं हूं शिवराम सिंह। अक्सर लोगों को ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम जल्दी हो जाता है, जिसके कारण सिर में दर्द, आवाज का भारी होना, नाक बहना, बदन टूटना और हल्का बुखार आ जाता है। कहा जाता है कि जुकाम में कोई एलोपैथी दवाई का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जुकाम 3 से 4 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। इसलिए आज हम आपको जुकाम से लड़ने का एक ऐसा घरेलू नुस्खा बता रहे हैं जो जादू की तरह काम करता है। इस नुस्खे का नाम है जीरा। रोजाना सब्जी में इस्तेमाल होने वाला ये मसाला न सिर्फ जुकाम और सिर दर्द भगाने में मददगार है, साथ ही ये फंगस और बैक्टीरिया से भी लड़ता है। जीरा इन्फेक्शन से बचाता है और इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। जीरे में विटामिन ए और विटामिन सी भी होता है, जो हमें सर्दी से बचाता है। कैसे करें जुकाम में जीरे का सेवन? अगर आपको जुकाम हो गया है या बहुत दिनों से जुकाम है और वो सही नहीं हो रहा, तो आप 1 चम्मच जीरा कच्चा ही धीरे धीरे चबा कर खाएं। आपको तुरंत आराम मिलेगा। अगर आप जुकाम से ज्यादा परेशान हैं, तो आप इसे दिन में 3 से 4 बार खा सकते हैं। जीरा चाय। आप 2 कप पानी में 1 चम्मच जीरा डालकर उबालें। इसके बाद उसमें थोड़ा पिसा हुआ अदरक और तुलसी की 8 से 10 पत्तियां डालकर फिर से उबालें। इस पानी को छानें और फिर इसे धीरे धीरे चाय की तरह पिएं। इससे आपको जुकाम से राहत मिलेगी। जीरा स्टीम। आप चाहें तो पानी में जीरा उबालकर स्टीम भी ले सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ी सी लौंग मिला लें। इससे आपकी बंद नाक खुल जाएगी और आपको जुकाम से राहत मिलेगी। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि स्टीम लेने के बाद थोड़ी देर तक अपना सिर और छाती चादर से जरूर ढक लें, क्योंकि अगर आप स्टीम लेने के बाद बाहर गए और आपको ठंड लग गई, तो चेस्ट कंजेशन के चांसेस होते हैं। अगर आपको जुकाम के साथ साथ खांसी भी हो रही है, तो रात में गर्म दूध में थोड़ी हल्दी डालकर पिएं। इससे आपको जुकाम और खांसी दोनों से आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।